नमस्ते, मैं रोशन। आप देख रहे हैं रोशन कंप्यूटर। इस वीडियो में हम सीखेंगे कीबोर्ड को कैसे चलाते हैं। ठीक है, तो हम इससे पीछे वाले वीडियो में हम सीख रहे थे माउस का प्रैक्टिस। इस वीडियो में हम सीखेंगे कीबोर्ड का प्रैक्टिस। ठीक है, कीबोर्ड को प्रैक्टिस करने के लिए हम सॉफ्टवेयर का सहारा लेते हैं जिसका नाम है टाइपिंग मास्टर। ठीक है, इसको आप नेट से डाउनलोड भी कर लीजिएगा या हम वीडियो का डिस्क्रिप्शन में हम दे देंगे इसका लिंक, वहां से भी आप डाउनलोड करके इसको इंस्टॉल कर लीजिएगा। फिर एक इंस्टॉल का भी हम वीडियो यूट्यूब पे डाल देंगे, उससे हम देख के आप इसे आसानी से इंस्टॉल कर सकते हैं। ठीक है, सबसे पहले टाइपिंग सीखने के लिए हमको टाइपिंग मास्टर खोलना होगा। तो यहाँ पे हम टाइपिंग मास्टर देख रहे हैं आइकॉन, यहाँ से भी हम क्लिक करके खोल सकते हैं या टाइप हियर सर्च पे हम टाइपिंग मास्टर क्लिक करके खोल सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ से टाइपिंग मास्टर स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्ट करने के लिए या तो लेफ्ट बटन क्लिक करना होगा 2 बार या राइट बटन क्लिक करना होगा 1 बार, उसके बाद यहाँ से ओपन करना होगा। तो हम राइट बटन क्लिक करते हैं और इसे ओपन कर लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ से ओपन कर लेते हैं, यहाँ से लेफ्ट बटन क्लिक करते हैं तो यहाँ से आपका टाइपिंग मास्टर यहाँ पे चालू हो जाएगा। ठीक है, तो टाइपिंग मास्टर चालू होने के लिए यहाँ पे सबसे पहले अपना नाम देना होगा। तो यहाँ पे आई एम ए न्यू यूजर पे क्लिक करना होगा या यहाँ पे आप कीबोर्ड की मदद से अपना नाम लिखिएगा। जैसे हम अपना नाम लिखते हैं रोशन। ठीक है, तो रोशन क्लिक किए और इंटर किए। यहाँ पे कह रहा है कि यूजर रोशन नॉट फाउंड आर यू ए न्यू यूजर, यानी कि यह फाउंड इसमें नहीं कर रहा है, इसलिए इसे नया बनाया जा सकता है। तो यस कीजिए और इसे नया बनाया है। ठीक है, अब यहाँ से हम स्टार्ट कोर्स कर सकते हैं। स्टार्ट कोर्स करने के लिए यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं स्टार्ट कोर्स पे। ठीक है, स्टार्ट कोर्स पे क्लिक करने के बाद अब हम यहाँ पे स्टार्ट बटन पे स्टार्ट कोर्स पे क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पे मिनट आप देख सकते हैं और यहाँ पे चैप्टर देख सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे 12 लेसन मिलेगा, वह 12 लेसन में आपको एक कीबोर्ड को चलाने का तरीका या कहिए टाइपिंग मास्टर या कहिए टाइपिंग सीखने का जरिया। ठीक है, सॉफ्टवेयर का हम रिव्यू नहीं दे रहे हैं, हम केवल आपको टाइपिंग या कीबोर्ड चलाने का प्रक्रिया बता रहे हैं। ठीक है, इसे आप कर लीजिएगा। यहाँ पे स्टार्ट कोर्स पे क्लिक कीजिएगा। ठीक है, यहाँ पे आप बेसिक 1.1 खोलिएगा तो बेसिक यहाँ पे क्लिक होगा, यहाँ पे दिखाएगा कि आप कैसे आप कीबोर्ड को चला सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे नेक्स्ट करके आप समझ लीजिएगा यहाँ पे उंगली आपको कहाँ पे रखना है। तो उंगली रखने के लिए आप हर एक कीबोर्ड में देखिएगा F और J पे एक खटका जैसा या एक रुखरा वाला बटन बना रहता है। ठीक है, तो F और J पे मेरा जो अंगूठा के बगल वाला जो होता है उंगली उसको रखना है। ठीक है, एक F पे और एक J पे। तो आपको 4 उंगली रखना है ASDF पे और JKL सेमीकोलन पे। ठीक है, इसके अनुसार अपने उंगली को सजा लेना है और सीधा बैठ जाना है अच्छा से, तब आप पे टाइपिंग मास्टर करना है। ठीक है, तो इसको टाइपिंग मास्टर पे जैसे ही दिखा रहा है उसी तरह उंगली रख लेना है और उसी तरह आगे कर लेना है। ठीक है, अब यू को क्लिक करना है तो ऊपर वाले उंगली पे क्लिक करता है। इसी तरह सब धीरे धीरे बढ़ता जाएगा, वैसे वैसे बढ़ता जाएगा। ठीक है, तो आपको धीरे धीरे यहाँ पे 1.2, 1.3, 1.4 इसी तरह आपको 12 लेसन तक मिलेगा। आपका इस तरह पूरा टाइपिंग आपका कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, इस तरह आप एक एक करके देख लीजिएगा और इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में लिंक देख सकते हैं और इसे डाउनलोड करके आप इंस्टॉल कर सकते हैं। ठीक है, तो इसे अब हम टाइपिंग कुछ करके देख लेते हैं। जैसे मान लीजिए 1.2 खोले। ठीक है, तो यहाँ पे भी बताया गया कैसे आपको उंगली रखना है, जहाँ पे उंगली रखना है वहां पे उंगली रख सकते हैं और स्पेस दबाना है। तो स्पेस हम दबाते हैं। फिर आपको कह रहा है कि ASDF पे आपको उंगली रखाना है और स्पेस दबाना है, तो स्पेस दबाना है। फिर वहां पे बोल रहा है JKL सेमीकोलन पे उंगली रखना है, उसके बाद स्पेस दबाना है। तो स्पेस दबाते हैं, आगे बढ़ते हैं। ठीक है, वहां पे स्पेस दबाते हैं। फिर इसी प्रकार हम यहाँ पे बोल रहा है कि किस उंगली से किसको क्लिक करना है। तो जैसे मान लीजिए यहाँ पे उंगली रख लेते हैं हम अपना A को कह रहा है क्लिक करने के लिए, तो जो लास्ट वाली उंगली है उससे हम A पर क्लिक करेंगे। ठीक है, तो अब S पर क्लिक करेंगे, D पर क्लिक करेंगे, F पर क्लिक करेंगे। ठीक है, J पर क्लिक करेंगे, K पर क्लिक करेंगे, L पर क्लिक करेंगे, उसके बाद सेमीकोलन पर क्लिक करेंगे। ठीक है, उसके बाद स्पेस दबाएंगे, उसके बाद हम स्पेस दबाएंगे तो ये हमारा प्रैक्टिस चालू हो जाएगा। ठीक है, तो इसी तरह आप उंगली रख लीजिएगा ASDF पे। आपका जो लेफ्ट वाले हाथ है और जो राइट वाले हाथ है वो आपको JKL सेमीकोलन पे रख लेना है। ठीक है, अब आपको एक स्क्रीन पर केवल देखना है, कीबोर्ड पे नहीं ताकना है। आपको स्क्रीन पर जैसे आपको जिस उंगली से बता रहा है क्लिक करने के लिए और जो चीज कह रहा है उसी को क्लिक करना है। जैसे हम लास्ट वाले उंगली से बोल रहा है कि ए को क्लिक करना है, तो ए को क्लिक करना है, फिर ए को क्लिक करना है, स्पेस को क्लिक करना है, एस को करना है, एस को करना है, स्पेस को करना है, डी को करना है, डी को करना है, स्पेस करना है, एफ को स्पेस करना है। ठीक है,
जे स्पेस के स्पेस एल स्पेस सेमीकोलन स्पेस। ठीक है, इस तरह सब उंगली को हम प्रैक्टिस करते जाएंगे। ठीक है, उसके बाद जो गलत होगा वह कटिस का निशान देगा, यानी कि स्पेस हम गलत दबाए हैं उसको कटिस का निशान देगा। ठीक है, तो इसी तरह आप एक एक करके आप पूरा टाइपिंग मास्टर इसको 12 लेसन कंप्लीट कर लीजिएगा, तो आपका टाइपिंग सही हो जाएगा। उसके बाद कीबोर्ड पकड़ने का तरीका आ जाएगा, उसके बाद आप कुछ भी टाइप कर सकते हैं कंप्यूटर में। ठीक है, तो इस वीडियो में हम सीखे कि आपको टाइपिंग कैसे सीखा जाता है। ठीक है, और उसके बाद टाइपिंग करने से फायदा क्या होता है कि आपको कीबोर्ड चलाना आ जाएगा। उसके बाद जब चलाने आ जाएगा तो कुछ भी हम टाइप कर सकते हैं कंप्यूटर में। इस वीडियो में आप टाइपिंग पूरा कंप्लीट करके देख लीजिएगा, और यहाँ पे नेक्स्ट कर सकते हैं। हम आपको दिखाते हैं, यहाँ पे रिजल्ट आपको दिखा देगा कि कैसे आप स्पीड से किए हैं, कितना आपका सही हुआ, कितना गलत हुआ, स्पीड क्या हुआ, ये सारा चीज आपको दिखाई दे देगा। आप एक एक करके यहाँ पे सारा वन बाई वन सारा करके आप लेसन बाई लेसन यहाँ से भगा सकते हैं, इसको बाद में कर सकते हैं। फिर इसको सबको एक एक करके सबको आप कर लेना है टाइपिंग, जिससे आपको टाइपिंग मजबूत हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे आप 12 लेसन कर लेते हैं पूरा कंप्लीट, तो यहाँ से आपको इंग्लिश जो टाइपिंग होता है वो आपका कंप्लीट हो जाएगा, और आपका कीबोर्ड जो चलाने का तरीका है वो आ जाएगा। ठीक है, तो आज का वीडियो हम सीखे कि टाइपिंग कैसे करते हैं। ठीक है, और कीबोर्ड से कुछ कैसे लिखते हैं। तो हम यहाँ पे कीबोर्ड में देख सकते हैं कि आपका कहाँ पे उंगली कैसे रख सकते हैं, किस उंगली को कहाँ पे रख सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे इस वीडियो में हम सीखे कीबोर्ड के बारे में। ठीक है, तो यहीं पे हम वीडियो को समाप्त करते हैं, फिर इसी तरह प्रैक्टिस का वीडियो आगे चलते रहेगा।